Hi, good afternoon. How are you guys? What up? Yes, please comment down below if you're live. Oh, I think we are kind of. Let's check once. Yes. Yes, we are. All right, so hi Vatari, good afternoon, good afternoon. I hope you guys are doing fine. Thank you so much for joining today. So we were doing deep water and अभी थोड़ा सा explanation उसका बचा हुआ है and we will also do question and answers and word meanings. So lot of work today. Good afternoon, good afternoon. Hi Sneha, Vanshika, Garima, Apurva, Sneha, Vikram, Yathanshi, रोहन प्रीत, हाय काशिक, हाय फिटनेस क्लब, हाय मानसी, गुड आफ्टरनून बच्चावारी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग, गुड आफ्टरनून अन्नपूर्णा, हाय आर्यन, आई होप यू गाइज आर डूइंग फाइन अगेन एंड यस वेरी वॉर्म वेलकम टू द क्लास. यू कैन फाइंड माई लेक्चर्स ऑन अन अकेडमी ह्यूमैनिटीज कॉमर्स एंड साइंस. I will be teaching you English for class 11th and 12th, and for literature, we are going to have a precise explanation of NCERT, important question and answers, key term explanations, and quizzes. As far as writing and grammar portion is concerned, we are going to have introduction to the topic with examples, some practice questions, and again some questions. Wow, Rohan Preet, you have joined me on class. Okay, wow, that's great. If you're new to this, yes, if you are new to this class or channel, hi, I am your super educator, Shipra Mishra. Yes, so hi, I am your super educator, Shipra Mishra. I am an advocate by profession. I have an experience of 8+ years. I have taught more than 7,600 students offline and 18,000 students on Unacademy and lakhs of you here on YouTube. In today's lesson, we are going to actually see the introduction to the batches and stuff. I will be telling you about my June courses, July courses from the next classes. So if you are interested, please do listen. क्योंकि आपको आइडिया लग जाएगा एकदम लेसन्स का और कोर्सेज का जो मैं लेके आने वाली हूँ. देन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द टॉपिक टुडे एंड यू कैन ऑलवेज लीव योर डाउट्स इन द कमेंट सेक्शन बिलो. यू कैन ऑलवेज ज्वाइन मी ऑन प्लस. आई एम एक्चुअली लॉन्चिंग अ लॉट ऑफ ग्रामर स्पोकन इंग्लिश. Also, along with that, a lot of academic courses, writing courses, reading courses in the month of July. You can become a part of it if you join me on Plus. Along with that, if you take subscription, you're going to actually have all these subjects. आपको सारे के सारे subjects, सारे के सारे teachers, सारे के सारे courses देखने को मिलते हैं, वो भी एक ही subscription से. आपके test वहाँ लिए जाते हैं, आपको amazing content मिलता है जिसे आप download कर सकते हो, workshops मिलती हैं. So yes, you can definitely become a part of it. Whatever that you choose, apply code SDC Live, SDC Live. ये हमारा code है, इससे मिलेगा आपको 10% discount. क्लास 11 के लिए दैट मीन्स आपके जूनियर्स के लिए हम लोगों के पास फोकस बैचेस चल रहे हैं सारे तीनों स्ट्रीम के लिए. और आपके लिए है हमारे पास में मिशन बोर्ड 2022, तो इसका पार्ट आप बन सकते हैं. आप चाहें तो आइकॉनिक पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं. आइकॉनिक पे आपको मिलेगा, यस आइकॉनिक पे आपको मिलेगा पर्सनल मेंटोर, लाइव डाउट सॉल्विंग, वीकली रिपोर्ट, पेरेंट कनेक्ट, स्टडी प्लानर एंड ऑल द बेनिफिट्स ऑफ प्लस. आपसे पॉलिटिकल बहुत मजा आया क्या? चलो बहुत अच्छी बात है. ये तो पॉलिटिकल साइंस इजी हो जाएगा आप अगर पढ़ोगे मेरे ट्रिक्स टिप्स एंड ट्रिक्स से. बहुत आसान हो जाएगा, ऐसा लगेगा ये मैम आज तक इतना खराब लगता था. Anyway, so yes, you can become part of the iconic subscription, and if you do become, please, please do let me know कि आपका कितना परसेंटेज आता है इंग्लिश के क्लासेस का. आई एम सो एक्साइटेड या हाय इमैनुअल, लॉन्ग टाइम. यू कैन सेलेक्ट वॉट एवर सब्सक्रिप्शन दैट सूट्स यू एंड फॉर 10% डिस्काउंट डोंट फॉरगेट द कोड SDC लाइव. दिस इज आवर सुपर कोड.
ऑलराइट, सो आप बहुत सारे फ्री फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, और फ्री फीचर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको डाउनलोड कर लेना है गूगल प्ले ऐप स्टोर से SDC लाइव जो है, वो कोड से आपको इन सबको अनलॉक कर लेना है, एंड दैट्स प्रीटी मच इट. या दैट्स प्रीटी मच इट. और अभी हम सीधा सीधा आ जाते हैं हमारे कोर्सेज पे. अगर आप मुझे प्लस पे ज्वाइन करना चाहते हो तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि मैं प्लस पे कैसा पढ़ाती हूँ पॉलिटिकल साइंस और इंग्लिश दोनों को. आप अपने जूनियर्स के बैचेस का जानकर तो क्या ही करोगे. चलो मैं आपको ट्वेल्थ का बता देती हूँ. वी हैव लेट्स क्रैक बैचेस मंडे ऑल्टरनेट्स नेपोलियन बैच एंड फोकस बैचेस फॉर यू. यू कैन ऑलवेज स्टडी इन डिटेल विद मी ऑन स्पेशल क्लासेस, दोज आर फ्री क्लासेस एंड ऑन प्लस. यूज कोड SDC लाइव टू अनलॉक और गेट 10% डिस्काउंट ऑन प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. लेट्स स्टार्ट गाइज. हम लोग ये चैप्टर कर रहे थे, मैंने सारे के सारे एनोटेशंस वैसे ही रखे हैं जैसे कि हमने पिछले क्लास में रखे थे, बिकॉज एक्सप्लेनेशन कंप्लीट नहीं हुआ था. हम ये चैप्टर कर रहे थे और इस चैप्टर में हम लोगों ने विलियम डगलस की कहानी सुनी थी, और विलियम डगलस किस तरीके से सफ़र करते हैं हाइड्रोफोबिया से वो देखा था. तो सबसे पहले तो आप विलियम डगलस OP कर लीजिए. इस चैप्टर की शुरुआत हम लोगों ने की थी जब वो हमें बताते हैं कि वो 10 से 11 साल के थे जब उन्होंने स्विमिंग करना स्टार्ट किया. ऑल्सो हमने यहाँ पे देखा था कि उन्होंने YMCA पूल को क्यों सेलेक्ट किया था. इसके बाद में हमने देखा था कि ये जो मन में उनके डर था पानी को लेके, ये अभी से नहीं, इनफैक्ट जब वो बहुत छोटे थे तब से आ गया था. अभी तो उनके साथ में वो धीरे धीरे इनफैक्ट कंफर्टेबल होने लगे थे, और उनके साथ में एक मिस एडवेंचर हो गया. एक 18 साल के लगभग दिखता हुआ एक बुली वहाँ पे आया, और उस बुली ने उनको उठा के और पूल में फेंक दिया. डेफिनेटली डगलस को थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आ चुका था, इसके लिए वो इतना ज़्यादा नहीं डरे. उन्होंने इनफैक्ट एक प्लान बनाया कि वो अपने आप में, मतलब एक स्प्रिंग के जैसे ऊपर आएंगे, पैडल करेंगे और सेफ हो जाएंगे. बट देन उन्हें पता चलता है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ. तब जाके उनके अंदर वो डर डेवलप होना चालू हो जाता है, एंड वो फिर से डूबने लगते हैं. जब वो फिर से डूबने लगते हैं तो अभी वो जो डर था, जो शायद पहले इतना ज़्यादा नहीं था, वो और ज़्यादा ऊपर आ गया है. उनके पाँव ऐसे लग रहे थे जैसे कि पैरालाइज हो गई हो, पूरी बॉडी पैरालाइज हो गई थी. कुछ भी वर्क नहीं कर रहा था. लंग्स एक करने लग गए थे. अगर कुछ निशानी बची हुई थी ये देखने की कि वो जिंदा है, तो वो केवल और केवल एक ही निशानी थी, वो ये था कि उनका दिल धड़क रहा था और उनका हार्ट जो था वो थ्रॉप कर रहा था. सिर्फ और सिर्फ इससे पता चल रहा था कि वो जिंदा है. फिर उन्होंने वापस से जंप करने का सोचा, एंड जैसे ही उन्होंने जंप करने का सोचा, उनके अंदर वो जो ऐसा होता है ना, वीकनेस जो आ जाती है, आती है जब आप बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हो, तो आपका बॉडी उतना अच्छे से काम नहीं करता है जितना वो नॉर्मल सर्कमस्टांसिस या कामनेस में काम करता है. ये रीज़न है कि हम लोग बहुत बार ऐसा बोलते हैं कि कोई भी डिसीजन या कोई भी काम हमें तब करना चाहिए जब हम लोग बहुत ही काम हो. ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम बहुत गुस्से में या डर में लेके कोई काम करें. कहीं ऐसा ही इनके साथ भी हुआ था. उन्होंने जंप तो किया बट उस जंप से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, एंड इनफैक्ट वो तीसरे बार फिर से डूबने लगे. जब वो तीसरे बार डूबने लगे तो अब उनमें इतनी हिम्मत ही नहीं बची थी कि वो ऊपर आएं. तो जब वो ऊपर आने की कोशिश कर रहे थे तो एकदम से उन्हें एकदम डिजीनेस फील होने लगा. उन्हें ऐसे लगने लगा कि अब उन्हें भागने की ज़रूरत नहीं है, अब उन्हें कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है, जंप करने की ज़रूरत नहीं है. ऐसा लग रहा था जैसे वो सेफ हो गए हैं. इतना ज़्यादा प्रोटेक्टेड फील हो रहा था, जैसे कि ममा साथ हमें फील होता है. जब मामा हक करती है तो ऐसा फील होता है ना कि अभी बस अब दुनिया में और किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं है. तो वही चीज उन्हें फील हो रही थी, और एकदम से वो बेहोश हो गए. इसके बाद अगर उन्हें कुछ याद है तो वो ये है कि पास में लोगों ने उन्हें निकाला था, और लोग उस जो लड़के ने उनको फेंक दिया था अंदर, उससे पूछ रहे थे कि अरे ये बच्चा तो ऑलमोस्ट मर गया था, तुम पागल हो क्या? और उस इंसान ने पता है क्या बोला? उस इंसान ने बोला, मैं तो मजाक कर रहा था. इसके बाद में फाइनली उन्हें लॉकर रूम तक ले जाया गया. बहुत दिनों तक उनकी तबीयत वैसी ही रही, ख़राब ही रही. एंड उस दिन उन्होंने खाना भी नहीं खाया, वो सो भी नहीं पाए, वो रोते रहे, कांपते रहे. इतना ज़्यादा वो डर उनके अंदर बैठ गया था कि उनके नीज ऐसे होने लग जाते थे, वो पेन करने लग जाते थे, पाँव कांपने लग जाते थे. वो फियर उन्होंने डेवलप कर लिया था, और वो फियर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट था. ये ऐसा फियर था जिसने उनको ऐसे क्लच कर लिया था कि अब लग रहा था कि इसके बाहर तो वो कभी निकल ही नहीं पाएंगे. यहाँ से हमें पढ़ना स्टार्ट करना है. आई होप आपने ये क्विक रिविजन से कनेक्ट कर लिया है पिछले क्लासेस में. तो चलिए अब शुरू करते हैं.
यस मुस्कान, मुझे लग रहा था मेरे को स्टार्ट करना है क्योंकि आप लोग बहुत अर्ज कर रहे हो इतने टाइम से, तो मैं करूँगी तो ज़रूर, पर मैंने सोचा मिड मंथ में तो क्या ही स्टार्ट करूँ, तो जुलाई से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। यस मेरी फ्री यूट्यूब क्लासेस का टाइमिंग क्लास 12th का फिक्स्ड है, मंडेज़ वेडनेसडेज़ फ्राइडेज़ एंड हमारी क्लास होती है संडेज़ को, सो मंडेज़ वेडनेसडेज़ फ्राइडेज़ एंड संडेज़ को हमारी क्लास होती है और 2 से 3 हमारी क्लास होती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं लाइव आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन आए और आपको वैसे भी पता चल जाएगा कि 2 बजे मैम आ गई है, तो फटाफट आ जाया करो। एनीवे तो चलिए फिर शुरू करते हैं। अ फ्यू ईयर्स लेटर व्हेन आई केम टू नो द वाटर्स ऑफ कैसकेज आई वॉन्टेड टू गेट इन टू दैम। अब धीरे धीरे उनके सामने बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आती थी, लोग घूमने जाते थे, नए नए पानी के बारे में उन्हें पता चलता था, वाटर बॉडीज़ के बारे में पता चलता था और उन्हें ऐसा लगता था यार मुझे भी यहाँ जाना है। एंड वेन एवर आई डिड, वेदर आई वॉज वेयरिंग द टाइटन बम्पिंग रिवर और बेरिंग इन वॉर्म लेक ऑफ गोट रॉक्स, द टेरर दैट हैड सीज्ड मी इन पूल वुड कम बैक। अब वो कहीं पे भी जाते वो कुछ भी करते, वो टेरर जो है वो उन्हें फिर से जकड़ लेता। The terror that sees me in pool would come back. It would take possession of me completely. ऐसा लगता जैसे उस टेरर ने मुझे पोजेस कर लिया है, मुझे पकड़ के रखा है और मैं उसे छोड़ नहीं पा रहा, कोशिश कर रहा हूँ पर छोड़ नहीं पा रहा। माई लेग्स वुड बिकम पैरालाइज, फिर से वो पाँव पैरालाइज हो जाते थे। आई सी हॉरर वुड ग्रैब माई हार्ट और उन्हें डर लगने लग जाता था कि अब वो जिंदा नहीं रहेंगे, अब तो वो मरने ही वाले हैं। ऐसा होता है, आपकी बॉडी एक ऐसे इस तरीके के रिफ्लेक्सेस ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ट्रॉमा से या किसी तो एक्सीडेंट से डेवलप कर लेती है, और शायद यही हमारे जो नरेटर ऑथर है विलियम डगलस उनके साथ भी हो रहा था। वो जैसे ही पानी में जा रहे थे उनके पास्ट एक्सपीरियंसेस उन्हें होल्ड कर रहे थे और वो पास्ट एक्सपीरियंस के चलते उनका पूरा बॉडी पैरालाइज हो जाता था, पाँव पैरालाइज हो जाते थे, उन्हें डर लगता था एज इफ अब वो जिंदा नहीं बचेंगे। This handicap stayed with me as the years rolled by. ये एक handicap था, ठीक है, ये एक handicap था। ऐसा लग रहा था जैसे कि उनका बॉडी का एक पार्ट, एक हिस्सा जो है वो डिसेबल हो गया है, चाहे वो हिस्सा चाहे उनकी बॉडी को एक्चुअली बिलोंग करता ही ना हो। उन्हें लग रहा था ये एक हैंडीकैप के अंदर वो जी रहे हैं, जो कि उन्हें हर तरीके के जो वाटर स्पोर्ट्स थे, वाटर एक्टिविटीज थे, उनसे दूर रखता था। तो ये हैंडीकैप एक्चुअली उनके साथ में जैसे जैसे वो आगे बढ़ते रहे, जैसे जैसे वो बड़े होते रहे, चलता ही रहा। In canoes in main lakes, fishing for landlocked salmon, bass fishing in New Hampshire, trout fishing for maybe Oregon, कहीं पे भी वो जाते थे, उनको वो एकदम से जकड़ लिया करता था। इतने places के बारे में उन्होंने बताया, बोला कि इतने सारे लोग वहाँ जाते थे fishing करने के लिए, मुझे भी जाना था, मुझे भी इन adventures का part बनना था, but मैं इन adventures का part नहीं बन पाया। You have to actually underline and लर्न ऑल दीज प्लेसेस, प्लेसेस का नाम आपको याद रखना पड़ेगा, आंसर्स काफ़ी अच्छे लगते हैं इससे। फिशिंग फॉर सैल्मन इन कोलम्बिया और मे बी बम्पिंग लेक्स इन कैसकेज, वेर एवर आई वेंट द हॉन्टिंग फियर ऑफ वाटर फॉलोड मी। बोला जहाँ पे भी जाता वो फियर मुझे फॉलो करने लगता। इट रूइंड माई फिशिंग ट्रिप्स, डिप्राइव मी ऑफ जॉय ऑफ कैनोइंग, बोटिंग और स्विमिंग। वो कोई भी ऐसी चीज़ जो भी वाटर से रिलेटेड होती, जो भी स्पोर्ट्स वाटर से रिलेटेड होते, वो कर ही नहीं पा रहे थे। वो चाहते थे इन सबका पार्ट होना, वो सब लोगों को देखा करते थे कि यार ये बोटिंग के लिए जा रहे हैं, ये फिशिंग के लिए जा रहे हैं, ये एडवेंचर के लिए जा रहे हैं, इतने सारे वाटर स्पोर्ट्स के लिए जा रहे हैं, बट बेचारे जब भी वो उसका पार्ट बनने की कोशिश करते उनके पाँव कांप उठते, उन्हें वो डर अंदर से लगने लग जाता, पाँव पैरालाइज हो जाते और फिर से वो एक ऐसा ऐसा उनके अंदर फील आ जाता कि अब वो वापस मरेंगे। वो जो एग्जैक्टली एक ऐसा फीलिंग था ना, जो फीलिंग उन्हें अनकॉन्शियस कर दिया था पूल वाले टाइम पे, कि जब वो एकदम से इतना ज़्यादा डर गए थे कि यार मेरा बॉडी काम नहीं कर रहा है, वो वाला फीलिंग फिर से आ जाता कि अरे यार मेरा बॉडी काम नहीं करेगा, और वो अनकॉन्शियस हो जाते। तो वो एक पास्ट एक्सपीरियंस था जो उनके साथ में ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम चलता रहा, जैसे जैसे वो बड़े होते रहे ये पास्ट एक्सपीरियंस वैसे ही चलता रहा। आई यूज्ड एवरी वे आई न्यू टू ओवरकम दिस फियर बट इट हेल्ड मी फर्मली इन इट्स ग्रिप। कोई भी इंसान डर के नहीं जीना चाहता है, हर एक इंसान फ्री रहना चाहता है, फ्री फ्रॉम एनी काइंड ऑफ फियर।
हर तरीके के फियर से फ्री रहना चाहता है। और आज जब ये कोई भी कोशिश करते, जब भी ये ट्राई करते कि अभी मेरे को कुछ भी ऐसा करना है कि अभी मैं फिर से ट्राई करके देखता हूँ, प्रैक्टिस करके देखता हूँ, किसी के साथ जाके देखता हूँ, लाइफ जैकेट पहन के देखता हूँ, कुछ भी करने का ट्राई करते, वो फियर उन्हें छोड़ता ही नहीं। अब उन्होंने डिसाइड कर लिया। देखो बच्चों, हर चीज़ का डर होता है लाइफ में, और बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंसेस हमारे लाइफ में आ जाते हैं कि हम लोग ना एक बहुत ही गलत एक्सपीरियंस उनके उस एक्सपीरियंस के बीच में एक बहुत ही गलत नोशन फ्रेम कर लेते हैं, जिसके चलते क्या हो जाता है, जिसके चलते कहीं ना कहीं वो लाइफ लॉन्ग हम लोगों को रेस्ट्रिक्टेड रखता है। हमारे पास एज ह्यूमन बींग्स केवल दो ही ऑप्शन है, या तो उस फियर को अपने आप को जकड़ लेने दें, दैट मीन्स उस फियर के साथ जिए और हर वो चीज़ जो भी हो रही है उन सारी चीज़ों को वैसे ही लेते रहे, सोचते रहें कि ठीक है अब कोई बात नहीं, मेरा तो ऐसा ही लाइफ रहने वाला है, मैं अब इसका कुछ नहीं कर सकता, आई हैव टू लिव विथ इट। या फिर हम क्या कर सकते हैं, या फिर हम लोग उसके आगे जा सकते हैं, हम ओवरकम कर सकते हैं, लाइफ में मूव ऑन कर सकते हैं, डर को हरा सकते हैं। ये लाइफ में सबसे बड़ा रेस्ट्रिक्शन या सबसे बड़ा हर्डल जो क्रिएट करता है वो डर ही है। तो इसके लिए यहाँ पे हमारे डगलस ने भी डिसाइड किया कि क्या मैं यही करना चाहता हूँ, क्या मैं लोगों को बस देखना चाहता हूँ कि वो कैनोइंग के लिए, बोटिंग के लिए जा रहे हैं, न्यू हैम्पशायर में जा रहे हैं और कोलंबिया में जा रहे हैं, क्या मैं यही करना चाहता हूँ, क्या मैं कैस्केड वाटर्स को नहीं इंजॉय करना चाहता, क्या मैं बोटिंग नहीं करना चाहता। वो सब करना चाहते थे और इसके लिए वो चाहत ने उनके, वो लगन जो उनकी थी, उन्होंने उसके चलते एक बार डिसाइड किया। 1 अक्टूबर की बात है कि वो एक इंस्ट्रक्टर लेके आएंगे, उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक इंस्ट्रक्टर लेके आएंगे जो कि उन्हें स्विमिंग करना सिखाएगा, और वो स्विमिंग करना सीखने वाले हैं उसकी मदद से। आई वेंट टू अ पूल एंड प्रैक्टिस 5 days a week। वो एक पूल गए थे और पाँच दिन वो प्रैक्टिस किया करते थे, रोज 1 घंटा, तो 1 वीक में कम से कम 5 घंटे वो प्रैक्टिस किया करते थे। द इंस्ट्रक्टर पुट अ बेल्ट अराउंड मी। इंस्ट्रक्टर क्या करता था, उनके स्टमक पे, उनकी वेस्ट पे एक बेल्ट लगा देता था और उस बेल्ट से कनेक्ट कर देता था एक पुली के थ्रू, उसका एक रोप जो जाता था, वो रोप वहाँ से जाके और उनके हाथ में आ जाता था। अब इंस्ट्रक्टर अगर उसे पुल करता था तो डगलस ऊपर आ जाते थे, और अगर उसे छोड़ देता था तो डगलस नीचे चले जाते थे। डगलस को ये मैकेनिज्म के थ्रू, ये इंटायर ये जो चल रहा है कि उनके यहाँ पे बेल्ट बनाया हुआ है, एक रोप है जो कि अटैच्ड है पुली से, और उनके हाथ में वो रोप का दूसरा वाला एंड है, इसके थ्रू इंस्ट्रक्टर कॉन्फिडेंट फील करवाना चाहता था। So a rope attached to the belt went through a pulley, ran on the overhead cable. He held to the end of the rope and we went back and forth across the pool. Hour after hour, day after day, week after day. मतलब ये यहाँ पे वीक आफ्टर वीक ये सारी चीज़ों को इस्तेमाल करके वो उन्हें फेमिलियर कर रहे थे पानी से। जब कोई भी एक ऐसी चीज़ें होती है जिनके चलते, या फिर कोई भी एक पर्सन होता है जिसका एक पर्टिकुलर डर होता है किसी चीज़ को लेके, तो हम उसे ये नहीं कह सकते कि तुमको अभी बस ये करने का है कि ये जो फटाफट से ऐसे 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 कर लो, फिर ये कर लो और फिर अभी बस तुम सीख जाओगे। सबसे पहले तो उसका डर निकालना ज़रूरी होता है उसे सिखाने से पहले। इसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था इंस्ट्रक्टर का डगलस को पानी के साथ फेमिलियर करना। डगलस को वो कितने भी ट्रिक्स सिखाते, वो लेंस मारना सिखाते, वो लेग्स मारना सिखाते, बट वो ये सारी की सारी चीज़ें उसको तब सिखाते ना जब वो पानी के साथ कंफर्टेबल होता। इसके लिए बहुत सारे घंटों तक, बहुत सारे दिनों तक, बहुत सारे हफ्तों तक इंस्ट्रक्टर ने डगलस को केवल और केवल पानी के साथ फेमिलियर किया, और वो फेमिलियर करने के लिए उन्होंने उनके वेस्ट पे एक बेल्ट लगा के रोप के थ्रू उन्हें बैक एंड फोर्थ मोशन में मूव करवाया। ऑन ईच ट्रिप अक्रॉस द पूल अ बिट ऑफ अ पैनिक सीज्ड मी। और वो जितनी बार पूल में जाते वो इतना सा पैनिक तो वापस, वो इतना सा डर तो वापस आता ही आता। ईच टाइम द इंस्ट्रक्टर रिलैक्स्ड हिज होल्ड ऑन द रोप आई वेंट अंडर एंड सम ऑफ द ओल्ड टेरर रिटर्न्ड एंड माई लेग फ्रोज। अब जैसे ही इंस्ट्रक्टर रोप छोड़ देता तो ऑब्वियसली डगलस पानी के अंदर चले जाते। अब जैसे ही डगलस पानी के अंदर चले जाते उनके दिमाग में फिर से वही सारी चीज़ें चलने लगती जो कि वो मिस एडवेंचर हुआ था उनके साथ में जब वो एक टीनेजर थे उस टाइम जो हुआ था,
और फिर से उनके पांव वैसे ही पैरालाइज होने लगते जैसे कि उस दिन हुआ था, और उसके बाद इतने सारे जगह पे जब वो घूमे थे तब हुआ था. इट वॉज 3 months बिफोर द टेंशन बिगैन टू स्लैप. बोला कि अभी तो कुछ 3 महीने ऐसे लग गए थे, यू नो इट वॉज एक्चुअली फॉर 3 months दैट ही सफर्ड फ्रॉम ऑल दीज पैनिक अटैक्स. ये सारे के सारे पैनिक अटैक्स 3 महीने तक कंटिन्यू हुए, उसके बाद जाके उन्हें राहत मिली. स्लैप का मतलब होता है रिड्यूस. देन ही टॉट मी टू पुट माई फेस अंडर वाटर, एक्सहेल एंड टू रेस माई नोज इनहेल. अब जैसे ही वो 3 महीने लगा के पानी के साथ फेमिलियर हो गए थे, दूसरी चीज़ जो हमारे इंस्ट्रक्टर ने उन्हें सिखाई वो दूसरी चीज़ क्या थी कि आप पानी के अंदर जाइए और आप एक्सहेल करने की कोशिश कीजिए एंड बाहर आइए और इनहेल करने की कोशिश कीजिए. सो पानी के अंदर यू हैव टू एक्सहेल, ऊपर आके इनहेल. आई रिपीटेड द एक्सरसाइज हंड्रेड्स ऑफ टाइम. कुछ नहीं, कुछ 100 बार के लगभग उन्होंने इन एक्सरसाइजेस को रिपीट किया था. Bit by bit I shared part of the panic that seized me when my head went underwater. वो जितनी बार वहाँ जाते थोड़ा थोड़ा करके उनके मन से वो डर निकलता रहता. वो जो डर जिसने उन्हें जकड़ लिया था, वो डर हर बार हर ट्रिप में वो कुछ परसेंटेज कम हो जाता. वो कुछ परसेंटेज ज़्यादा फेमिलियर हो जाते और कुछ परसेंटेज कम डरे हुए होते. Next he held me at the side of the pool and had me kick with my legs. उसके बाद में उन्होंने बोला कि अब ऐसा करिए कि ये यहाँ पे पूल के एज पे उसको ऐसे होल्ड करवा देते थे और बोलते थे कि क्यों ना हम ऐसा करें कि आप ना अभी केवल और केवल किकिंग एक्सरसाइजेस कीजिए. दैट मीन्स आप केवल लेग्स किक करके देखिए, तो ये भी एक एक्सरसाइज है. ये तीसरी चीज़ थी. तो बच्चों ये सारी जो भी चीज़ें हैं, सबसे पहले फेमिलियर करना, दूसरा इनहेल एक्सहेल सिखाना, तीसरा लेग्स किक करवाना, ये हमें ये बताता है कि किस तरीके से इंस्ट्रक्टर उन्हें पीस बाय पीस एक अच्छा स्विमर बना रहे थे. छोटे छोटे चीज़ें सिखा के और फिर वो कलेक्ट करना चाहते थे. फॉर वीक्स आई डिड जस्ट दैट. एट फर्स्ट माई लेग्स रिफ्यूज टू वर्क. सबसे पहले तो उनके पाँव उन्होंने बोला किक करो, तो बोला कहाँ से किक करूँ, मेरा पाँव काम ही नहीं कर रहे हैं. वो रिफ्यूज ही कर चुके थे काम करने के लिए. बट ग्रेजुअली रिलैक्स्ड एंड फाइनली आई कुड कमांड देम. ग्रेजुअली स्लोली एंड ग्रेजुअली वो रिलैक्स होने लगे. वो पैरालिसिस जो उन्हें फील होता था वो रिड्यूस होने लगा. एंड एक ऐसा मोमेंट आया कि वो उन्हें कमांड भी कर पा रहे थे. Thus, piece by piece, he built a swimmer. बच्चों जब ये वाला लाइन जो है इस पे कॉमेंट करने के लिए आए कि इस लाइन पे आप कॉमेंट कीजिए, तो ये जो तीन चीज़ें मैंने ये तीन चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं, आपको इनको ध्यान में रखना पड़ेगा. And when he had perfected each piece, he put them together into an integrated whole. और बोला जब वो तीनों पीसेस कौन कौन से, वो पुली वाला पीस, हाँ, इसके बाद इनहेल एक्सहेल वाला, एंड फाइनली वो किक वाला जो पीस था, ये सारे जितने पीसेस थे इनको साथ में मिला के उन्होंने एक अच्छा स्विमर बनाया था. इन अप्रैल ही सेड, नाउ यू कैन स्विम, डाइव ऑफ, स्विम द लेंथ ऑफ द पूल, क्रॉल स्ट्रोक. उन्होंने बोला अब तुम एकदम रेडी हो. अप्रैल में उन्होंने बोला अब तुम जो चाहो वो कर सकते हो, तुम सारे के सारे स्पोर्ट्स एंजॉय कर सकते हो, आराम से स्विमिंग कर सकते हो. बच्चों ये जो एक्सरसाइजेज है, ये जो इनका इंस्ट्रक्टर ये लेके आए थे, ये कौन से कब आए थे, कौन से महीने में आए थे? सो ये इंस्ट्रक्टर एक्चुअली आए थे अक्टूबर में, और ये इंस्ट्रक्टर रहे अप्रैल तक. अप्रैल में जाके उन्होंने बोला कि तुम एकदम परफेक्ट बन चुके हो, अब तुम आराम से स्विम कर सकते हो, ये ध्यान रखना. आई डिड, द इंस्ट्रक्टर वॉज फिनिश्ड. अब इसके बाद में उन्होंने यही चीज किया. इंस्ट्रक्टर फिनिश हो गया था, इंस्ट्रक्टर का काम खत्म हो गया था. पर क्या डगलस का काम भी खत्म हो गया था? नो. But I was not finished. बोला इंस्ट्रक्टर का काम खत्म हो गया था, but I was not finished. मेरा काम खत्म नहीं हुआ. I still wondered if I would be terror-stricken when I was alone in the pool. अब वो और उसको think करने लग गए थे. बोला यार अभी तक तो इंस्ट्रक्टर था मेरे साथ, उसने मुझे पकड़ के भी रखा हुआ था, और by chance मैं डूब रहा होता तो शायद वो मुझे संभाल भी देता. But अब क्या करेंगे?
जाएंगी, अब मैं कैसे कैसे मैनेज करूंगा, क्या पता मैं अकेला स्विमिंग करने जाऊं और उसके बाद में मैं डूब जाऊं, क्या पता मेरी यू नो डेथ ही हो जाए, क्या पता मुझे सांस नहीं आए, मैं फिर से पैरालाइज हो जाऊं। इसके लिए अभी उन्हें खुद से प्रैक्टिस करनी थी। इंस्ट्रक्टर उन्हें फेमिलियर जरूर करके गए थे, बट वो उनके अंदर जो डाउट्स थे, उन डाउट्स से डगलस को खुद जीतना था। इंस्ट्रक्टर इसमें ज्यादा कुछ नहीं कर सकते थे। आई ट्राइड, आई स्वॉम द लेंथ अप एंड डाउन, टाइनी वेस्टिजेस, वेस्टिजेस का मतलब होता है फ्लैशेस, हिंट्स, पार्ट्स। सो टाइनी वेस्टिजेस ऑफ द ओल्ड टेरर वुड रिटर्न, कहीं ना कहीं वो फ्लैशेस रिटर्न किया करते थे, फिर से उन्हें याद आया करता था कि कैसे वो डूब रहे थे, कैसे वो छटपटा रहे थे, कैसे उनके लेग्स पैरालाइज हो गए थे और वो ऑलमोस्ट मर गए थे। बट नाउ आई कुड फ्राउन एंड से टू द टेरर, बट अब वो इतना ज्यादा अपने बॉडी पे और टेरर पे कमांड कर चुके थे कि वो फ्राउन करते, व्हाट इज फ्राउन, दिस इज फ्राउन, दिस इज फ्राउन। तो बोला अब मैं ऐसे फ्राउन करके बोल सकता था, ट्राइंग टू स्केयर मी, वेल हियर्स टू यू, लुक, एंड ऑफ आई गो टू अनदर लेंथ टू द पूल। बोला अब मैं टेरर के से बात करने लग गया था, मैंने टेरर से बात करना स्टार्ट किया, मैं टेरर को बोलता था, हाँ मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो क्या, मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो, ये देखो। और फिर वो ये कह के और एक और लेंथ करके आते पूल का। This went on until July, और ये जुलाई तक चला। अप्रैल में, ये देखो अप्रैल के अंदर इंस्ट्रक्टर ने उन्हें बोला कि यू आर रेडी, और यहाँ पे जुलाई के अंदर अभी सच में डगलस को फील हुआ दैट ही इज रेडी। बट आई वॉज स्टिल नॉट सेटिस्फाइड, अभी यहाँ पे अभी भी वो एकदम से ऐसा सेटिस्फाइड फील नहीं कर रहा था, उसे लग रहा था कि यार अभी भी कहीं तो कुछ तो कमी लग रही है। I was not sure that all the terror had left. मन ऐसा कर रहा था कि पता नहीं यार कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि मेरा टेरर वापस आ जाएगा। So I went to Lake Wentworth. तो Lake Wentworth में गए न्यू हैम्पशायर में और उन्होंने डाइव किया, छलांग मारी। Off a dock and Trigg Island, swam 2 miles across the lake to Stampact Island. वो हर जगह गए, उन्होंने हर जगह Stampact Island में जाके उन्होंने स्विमिंग किया, उन्होंने हर चीज ट्राई की, उन्होंने स्विमिंग किया, क्रॉल किया, ब्रेस्ट स्ट्रोक किया, साइड स्ट्रोक किया, बैक स्ट्रोक किया। पीछे से हम जब स्विम करते हैं दैट इज बैक स्ट्रोक, साइड स्ट्रोक में साइड से, एंड देन इसके बाद में ब्रेस्ट स्ट्रोक में आप जैसे नॉर्मल स्विम करके दिखाते हो वो होता है। ये सारे के पिक्चर्स मैंने यहाँ पे डाल दिए ताकि आप लोगों को थोड़ा आइडिया लग जाए एग्जैक्टली क्या बोल रहे हैं हम लोग। Only once did the terror return, केवल एक ही बार था कि terror वापस आया, when I was in middle of the lake, और वो भी जब जब वो lake के बीचों बीच थे। I put my face under and saw nothing but bottomless water, और वो भी तब हुआ था जब उन्होंने अंदर देखा और अंदर देखा कि अरे अंदर तो केवल और केवल पानी है यार, मैं फिर से कहीं वैसे डूब तो नहीं जाऊंगा, मैं मर तो नहीं जाऊंगा। The old sensation returned in miniature. इत्तु सा sensation वापस आया था। I laughed and said, और वो हंस के बोले, Well, Mr. Terror, what do you think you can do to me? It fled and I swam on. उन्होंने टेरर से बात किया, बोला अरे मिस्टर टेरर, आपको क्या लगता है आप मेरे साथ क्या कर सकती हो? और उसके बाद में उन्होंने ऐसा लगा कि टेरर एकदम छू मंतर हो गया और उन्होंने स्विमिंग करना फिर से स्टार्ट कर दिया। Yet I had residual doubts. Residual का मतलब होता है बचे कुचे। तो बोला अभी भी मुझे कुछ residual doubts थे। At my first opportunity, I hurried west. जैसे ही उन्हें एक opportunity मिली, सबसे पहले वो west में गए। वो Titan to Conrad Meadows गए थे, up to Conrad Creek Trail to a glacier that is Mead Glacier and camped in high meadows by the side of Warm Lake. अब वो आराम से मस्त एकदम कोशिश कर रहे थे कि जैसे ही मुझे अपॉर्चुनिटी मिले मैं जितनी जितनी जगह नहीं जा पाया हूँ मैं उतनी उतनी जगह जाऊँ। तो उन्होंने बहुत सारे लेक्स पे वो गए, बहुत सारे ऐसे जगह पे वार्म लेक्स पे भी गए दैट इज पीक्स, मतलब रेंजेस के बीचों बीच वो चले गए थे, और फिर भी उन्हें ऐसा लग रहा था कि नहीं अभी भी मैं एकदम श्योर हूँ कि अब मैं कर पाऊंगा। द नेक्स्ट मॉर्निंग आई dived into the lake, swam across the other shore and back. पूरा सब कुछ मैंने वैसे का वैसे कर दिया जैसे कि मैंने प्लान किया था, मैंने डाइव किया, एक जगह से दूसरी जगह, एक किनारे से दूसरे किनारे तक भी मैं गया और वापस भी मैं आया।
just as Doug Corcoran used to do. So Corcoran is actually swimmer ka naam inhone bataya hai. I shouted with joy. Bola main itna khush ho gaya tha. He was like, yoo-hoo. Gilbert Peak returned the echo. And zarur Gilbert Peak ne echo return bhi kiya tha. Jaise unhone bola, yoo-hoo. To har jagah se awaaz aayi, yoo-hoo, yoo-hoo. I had conquered my fear of water. और वो इतने खुश हो गए थे. He was like, यार मैंने finally मेरा fear of water निकाल दिया है. मैंने जीत पाई है इस पर. अब मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगता. मैं किसी चीज़ से नहीं डरता. कोई handicap, कोई weakness नहीं है मेरे life में. I am free from fear. The experience, guys, ये सिर्फ और सिर्फ इस chapter में नहीं, आपके life में भी बहुत काम आएगा. And he says, the experience had a deep meaning for me, as only those who have known stark terror and conquered it can appreciate. बच्चों life में हम इतनी सारी चीज़ों को lightly ले लेते हैं, कभी कभी life को भी lightly ले लेते हैं, but ऐसे experiences हमें बहुत कुछ सिखाते हैं. ऐसे में डगलस कहते हैं कि इस एक्सपीरियंस का बहुत ही डीप मीनिंग था मेरे ऊपर. ये डीप मीनिंग केवल वही लोग समझ पाएंगे जिन्होंने कभी तो ऐसा फियर देखा होगा और उसे कॉन्कर किया. इन डेथ देयर इज पीस. बोला डेथ में तो पीस है. देयर इज ओनली टेरर. देयर इज टेरर ओनली इन फियर ऑफ डेथ. बोला हम लोगों को डेथ से डर नहीं लगता. डेथ तो इतनी ज्यादा पीसफुल है. हमें डेथ के डर से डर लगता है. वो जो डर हमारे अंदर है ना, वो ये है कि कहीं मैं मर गया तो. उस डर से भी हमें डर लगता है. सो रूजवेल्ट ने, रूजवेल्ट जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट भी थे और बहुत अच्छे दोस्त थे डगलस के, रूजवेल्ट ने बोला, ऑल वी हैव टू फियर इज फियर इटसेल्फ. बोला अगर हमें किसी चीज से डरना चाहिए तो डर से डरना चाहिए. Because I had experienced both sensation of dying and the terror that fear of it can produce. अब उन्होंने दोनों ही चीजें experience की थी. उन्होंने मर के भी देख लिया था और वो sense, वो you know एक terror जो वो produce कर सकता है कि हम मरने वाले हैं, वो भी experience कर लिया था. तो उनकी जीने की इच्छा और ज़्यादा बढ़ गई. हम लोग लाइफ के लिए कभी ग्रेटफुल ही नहीं होते. हम बेसिक सी चीज़ों के लिए भी कभी ग्रेटफुल नहीं होते हैं, क्योंकि हमें लगता है अरे यार इसके लिए क्या, अभी इतना क्या टेंशन लेना है. बट जब लाइफ में ऐसी चीजें सामने आती है तब जाके हमें रियलाइज होता है कि यार अब मुझे जीना है. मैंने देख लिया, मैंने डेथ को इतने पास से देख लिया, मैंने लॉस को इतने पास से देख लिया, उस डर को इतने पास से देख लिया. नाउ आई वॉन्ट टू लिव एवरी मिनट ऑफ माई लाइफ. एंड एग्जैक्टली वॉज द केस विद डगलस. उनकी जीने की वो इच्छा, वो इंटेंसिटी कहीं ना कहीं और ज्यादा ग्रो कर गई. एट लास्ट आई फेल्ट रिलीज्ड. एंड फाइनली उन्हें रिलीज्ड फील हुआ. Free to walk the trails, climb the peaks and brush aside fear. अब वो फ्रीडम से फ्री, वो फियर से फ्रीडम ले चुके थे, सॉरी, वो फियर से फ्रीडम ले चुके थे. दैट मीन्स उनके लाइफ में जो भी सबसे बड़ा दिक्कत था या सबसे बड़ा हैंडीकैप था जो उन्हें लगता था कि उनके सक्सेस के बीच में आ सकता है, वो सारा हैंडीकैप उनकी लाइफ के, उनके फ्रीडम के बीच में आ सकता है, वो सब उन्होंने हटा दिया था. ही वॉज फ्री, एब्सोल्यूटली फ्री. So, yeah, that's pretty much it about this chapter. And iski summary ka to abhi aapko requirement hai nahi. So, yeah, that's pretty much it. Ye chapter to humne complete kar liya hai. Chaliye iske question and answers bhi dekh lete hain. NCERT question and answers dekh lijiye. What is the misadventure that William Douglas speaks about? ये कौन से misadventure की बात कर रहे हैं William Douglas? What were the series of emotion and fears that Douglas experienced when he was thrown into the pool? अब बच्चों इसके अंदर आपको पूरे वो जो तीन बार वो डूब रहे थे ना, उसका पूरा का पूरा जर्नी बताना है कि कैसे वो अंदर गए, उन्होंने क्या एक्सपीरियंस किया वो. How did this experience affect him? अब ये आपको यहाँ पे बताना है किस तरीके से उन्होंने वो fear lifetime के लिए develop कर लिया था. किस तरीके से वो जो fear था, वो fear ऐसा हो गया था कि उन्होंने handicap ही वो बन गए थे. Why was Douglas determined to get over his fear of water?
डगलस को ऐसा क्यों लगता था कि बस अब मुझे कुछ भी करके ये फियर से बाहर निकलना है, वो इसके लिए लगता था क्योंकि वो एक हैंडीकैप बन गया था, वो कैनोइंग, बोटिंग, स्विमिंग ये कुछ भी नहीं कर सकते थे. How did the instructor build a swimmer out of Douglas? इसके अंदर आपको बताने हैं वो तीनों pieces. तो आपको बताना है कि किस तरीके से piece by piece उसने उनको एक अच्छा swimmer बनाया था. तीनों बताओगे, पहले rope वाला बताओगे, दूसरा बताओगे inhale exhale वाला और तीसरा kick वाला बताओगे. चलो. How did Douglas make sure that he conquered the old terror? So Douglas को कैसे लगा कि ठीक है अभी उसका terror जो है वो जा चुका है. जब उसे लगा, जब वो खुद अकेले गया था, ठीक है, जब वो खुद अकेले जा रहे थे और उन्होंने अकेले जाके देखा, हर जगह स्विम करके देखा, डाइव करके देखा, तब जाके उन्हें लगा कि उन्होंने उस फियर को क्या कर दिया है, कॉन्कर कर लिया है. Yes. How does Douglas make clear to the reader the sense of panic that gripped him as he almost drowned? Describe the details that have made the description vivid. हमें हर एक चीज के बारे में, छोटे से छोटे चीज के बारे में, कि उनका हार्ट कैसा फील कर रहा था, उनके लेग्स कैसा फील कर रहे थे, उन सारी चीजों के बारे में डगलस ने बताया है. वो एक छोटी से छोटी डिटेल के बारे में आपको इस वाले में बताना है. How did Douglas overcome his fear of water? Instructor को वो लेके आए थे. अक्टूबर में, और अक्टूबर से लेके अप्रैल तक उन्होंने उसको जो भी सिखाया वो आपको यहां बताना है, और इसके बाद में जुलाई तक वाला भी. Why does Douglas as an adult recount a childhood experience of terror? क्योंकि वो बताते हैं कि किस तरीके से 3 से 4 साल के जब वो थे और वो कहाँ चले गए थे, वो बीच पे गए थे अपने पापा के साथ में, तो उनके साथ में क्या मिसएडवेंचर हुआ था और कैसे जैसे जब वो 10 से 11 साल के हुए उन्होंने डिसाइड किया कि अब उन्हें क्या करना है, स्विमिंग करना है, और वो जैसे ही थोड़े बहुत फेमिलियर हुए एक और मिसएडवेंचर हो गया. All we have to fear is fear itself. Have you ever had a fear that you have now overcome? Share your experience. ये activity based question है. ये 20 marks में पूछा जा सकता है. School में ma'am आपके teacher पूछ सकते हैं. All right. इसके बाद में देख लीजिए. फाइंड एंड नरेट अदर स्टोरीज अबाउट कॉन्क्वेस्ट ऑफ फियर एंड व्हाट पीपल हैव सेड अबाउट करेज. आप नेल्सन मंडेला, बड़े बड़े लोगों की यहाँ पे केस स्टडी के बारे में समझाओगे. अगेन प्रोजेक्ट के लिए हो सकता है ये. ओवरकम अप्रैल में, इंस्ट्रक्टर का काम अप्रैल में खत्म हो गया था, जुलाई में तो डगलस का काम खत्म हुआ था. If someone else had narrated Douglas' experience, how would it have differed from this account? आपको यहाँ पे ये भी सोचना, अगेन ये प्रोजेक्ट है कि अगर सोचिए डगलस का ये एक्सपीरियंस डगलस के अलावा कोई और बताता तो ये कैसा दिखता. सैम्पल पैराग्राफ्स फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द थर्ड पर्सन ऑब्जर्वर. अब ये देखो, ये इस तरीके से दिख सकते हैं. यह प्रोजेक्ट में काम आएगा बच्चों. इस चैप्टर से पूछे जाते हैं क्वेश्चंस, और ये सारा एनसीईआरटी का है, और इसके आंसर सीबीएसई सजेस्टेड आंसर्स हैं. डूइंग वेल इन एनी एक्टिविटी, फॉर एग्जांपल स्पोर्ट, म्यूजिक, डांस और पेंटिंग, राइडिंग अ मोटरसाइकिल और कार, और इन्वॉल्व्स अ ग्रेट डील ऑफ स्ट्रगल. मोस्ट ऑफ अस आर वेरी नर्वस टू बिगिन विद अंटिल ग्रेजुअली वी ओवरकम आवर फियर्स एंड परफॉर्म वेल. ऐसे लिखना है. तो ये एक्टिविटी आ गया. राइट अ शॉर्ट लेटर टू समवन हु नो अबाउट यू हैविंग ओके लर्न टू डू समथिंग न्यू. तो किसी को आपको लेटर लिखना है, और लेटर लिख के आपको ये बताना है दैट यू स्टार्टेड लर्निंग समथिंग. तो कोई नई चीज जो आप सीख रहे हो उसके बारे में बताओगे.
are there any water spots in India? Find out about the areas or places which are known for water spots. Again, activity. कितनी सारी यहाँ पे चीजें हैं यार, ऋषिकेश, ये सारा का सारा कितना ज्यादा इंटरेस्टिंग भी है। ऐसा लगता है कि सच में एक बार अब तो जाना ही चाहिए। लॉकडाउन इतना ज्यादा खराब हो गया है लोगों के लिए कि वी एक्चुअली फील एक बार तो जाके आए। एक्स्ट्रा क्वेश्चन एंड आंसर्स, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये, तो इनको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। CBSE मार्किंग स्कीम से इनके आंसर्स लिए हुए हैं। What were the series of emotion and fears that Douglas experienced when he was thrown into the pool? What plans did he make to overcome the surface? सारी की सारी चीजें आपको बता के फिर लास्ट में वो प्लान भी बताना है जो उसने सोचा था ना, कि मैं एकदम ऐसा जंप करूंगा, स्प्रिंग के जैसे ऊपर आऊंगा, पैडल करूंगा, एज तक पहुंच जाऊंगा, वो सब। How did the instructor build a swimmer out of Douglas? तीनों चीजें बताएंगे। How did Douglas make sure that he had conquered the old terror? इसके लिए वो फाइनली क्या, जैसे उन्होंने बोल दिया था अप्रैल के अंदर कि आप सीख गए हो सब कुछ, तो अब फाइनली डगलस ने क्या करना स्टार्ट किया, वो नई नई जगह जाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया, चाहे वो न्यू हैम्पशायर की बात हो या फिर कैसकेट वाटर्स की बात हो, स्टैम्प लेक आइलैंड की बात हो, स्टैम्प बैक आइलैंड की बात हो, तो वहाँ पर उन्होंने जाके ट्राई किया। How does Douglas make clear to the reader the sense of panic? इसके अंदर आपको सारे के सारे emotions जो उस वक्त Douglas ने feel किए हैं, जो हमें उसने बताए हैं जब उसकी वो तीनों बार नीचे drown होने की journey चल रही थी, वो आपको यहाँ बताने हैं। यथांशी अगर इसका PDF आपको चाहिए तो आप special से download कर सकते हो। How did Douglas overcome his fear of water? अप्रैल से जुलाई, ये पूरा का पूरा आपको इसके अंदर बताना है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के अंदर ही आने वाला है, और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के अंदर आपको तो पता ही है, यू हैव टू राइट, आई राइट दिस इन 120 टू 150 वर्ड्स फॉर 5 मार्क्स। डीप वाटर से कुछ एक्स्ट्रा एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, जैसे कि आपको पैराग्राफ दे दिया और उसमें से छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। व्हाट डज YMCA स्टैंड फॉर, व्हाट आर नरेटर्स एंड प्लेजेंट मेमोरीज एंड चाइल्डिश फियर्स, आफ्टर गैदरिंग कॉन्फिडेंस व्हाट डिड द नरेटर डू, व्हाट वाज द मिसएडवेंचर नरेटर फेस्ड। सो आपको यहाँ पे सारी चीजें मिल जाएगी। प्लीज YMCA की फुल फॉर्म याद रखिएगा, यंग मेन्स क्रिश्चियन एसोसिएशन, बाकी सारा तो ये पैराग्राफ से ही समझ में आएगा। देन इस पैराग्राफ से आ सकता है, 9 feet were more than 90, why, what did the narrator do when he reached to the bottom, what happened when he came upwards, what did he try when he came, when came outside the water first, and sheer stark terror वाले से आ सकता है, what do you understand by sheer stark terror, why and how the writer was paralyzed, How did narrator come to know that he was alive? Name the chapter and the writer. इसके लिए मैम OP करवाती हूँ author को। The next I remember वाले से आ सकता है, What was Chap's reaction on his deed? बोलता है, But I was only joking. Why and when laying on bed narrator cried? What physical problems did he face after recovery? How did he take that incident? Experience had a deep meaning वाले से आ सकता है, What place that experience had in Douglas's life? What did Roosevelt say? What type of experience did Douglas have? Or when did the writer feel released? अब इसके बाद में हम लोग इसके word meanings देखते हैं। So we have Yes, we have drop. Drop क्या होगा? Slope from the shallow area to the deep area. Tap. Water wings. Pair of inner flattable waterproof bags designed so that one can be attached to each arm, specially of a child learning to swim. Skinny. पतला. Subdued. Overcome करना. बाहर आना. Pride. Pride का मतलब है self-respect.
aversion, dislike या fear, surf, wave of the sea, knocked me down, फेंक देना, revived, फिर से जिंदा होना, aping, copying, to feel at ease, comfortable feel करना, bruiser मतलब एक इंसान जो बुली करता हो, specimen मतलब example, स्किनी अ थिन पर्सन, डग्ड का मतलब है पुश करना, किसी का सर को अंदर पुश करते रहना, स्पेशली अंडर वाटर, टॉस्ड थ्रू, विट्स का मतलब है इंटेलिजेंस, इंट्यूशन, गट्स भी हो सकता है, स्प्रिंग का मतलब है पुश, बॉब का मतलब है जंप करना, टिंच का मतलब है ग्लो या टच ऑफ कलर, सफोकेटिंग मतलब जिसमें आपको सांस नहीं आ रही हो. All right, due to lack of air हो गया, yell, yell का मतलब है चिल्लाना, flailed, flailed का मतलब होता है जब you know आप wave करते हो हाथ से, बचाओ वाला जो gesture होता है, choked मतलब breathing में issue होना, rigid मतलब hard stuff, expanding, expanding का मतलब है loose करना, हाथ से छूटते जाना, एक्ड, एक का मतलब है पेन्ड, दर्द होना, थ्रॉब्ड, थ्रॉब्ड का मतलब है थ्रॉब्ड का मतलब है ऐसा तक बीट्स होती है, ऐसे ठक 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 कोई कर रहा हो, डिजी मतलब बेहोश, स्ट्रैटेजी मतलब एक ऐसा रणनीति, स्ट्राइक आउट, एक्सटेंड बाहर की तरफ, थ्रैश मतलब फोर्स से हिट करना, स्टार्क, सीवियर, सीज का मतलब है जकड़ लेना, श्रेकिंग मतलब स्क्रीमिंग, चिल्लाना, पैरालाइज्ड, पैरालाइज्ड का मतलब होता है जब आपकी बॉडी मूव ना कर पाए, पाउंडिंग का मतलब है बीट करना, लगातार बीट करना, इन द मिस्ट ऑफ मतलब बिटवीन, सीज्ड का मतलब है एंड में, ओब्लिवियन मतलब जब आप अनकॉन्शियस होते हो, बेहोश होते हो, कर्टन ऑफ लाइफ फेल मतलब जब लाइफ एंड में आ जाए, वोबली का मतलब है वी, कमजोर, कैसकेज वाटरफॉल है, हैंडीकैप का मतलब है जहाँ पे आप कोई एक चीज के लिए बहुत डिफिकल्टी फेस कर रहे हो, कैनोज आपको पता है छोटी छोटी बोट्स होती है जिनके फ्लैट सरफेस होते हैं, रुइंड का मतलब है खराब, डिप्राइव्ड का मतलब है छीन लेना, केबल का मतलब है थिक रो, स्लैक का मतलब है रिड्यूस करना, कट करना, शेड का मतलब है रिमूव कर देना, पैनिक इज डर फियर, सीज्ड का मतलब है जकड़ लेना, कमांड का मतलब है ऑर्डर, वेस्टिजेस मतलब ट्रेसेस, इंस्टेंसेस, एग्जांपल्स, फ्लैशेस, मिनिएचर का मतलब है स्मॉल साइज. सो दैट्स प्रीटी मच इट. वी विल डू, यस, वी आर गोइंग टू डू मेंटी ऑफ दिस पर्टिकुलर चैप्टर इन द नेक्स्ट क्लास, दैट कम्स ऑन फ्राइडे. सो वी आर गोइंग टू डू दैट ऑन फ्राइडे. And yes, I will just give you the, just a minute. Yes, I will give you the next class this. So next class में हम लोग जैसे इसमें हमने part 2 किया है, हम लोग क्या करने वाले हैं, Friday को इसका mentee करने वाले हैं. आप channel को subscribe करना मत भूलना, plus join कर रहे हो तो SDC live is the code. अन अकादमी पे फॉलो कर लेना ताकि मेरे स्पेशल क्लासेस के नोटिफिकेशन आ जाए, और मेरे टेलीग्राम पे मुझे ज्वाइन कर लेना जो कि है लर्न विद शिप्रा. आई होप ये चैप्टर आपके लिए फन बन गया होगा. अगर हाँ तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा अपने.